ऊंट की उम्र कम से कम 5 साल, बकरी की उम्र कम से कम 1 साल, गाय की उम्र कम से कम 2 साल। जानवर अगर मुकर्ररा उम्र से कम हो तो कुर्बानी ना होगी, और अगर ज्यादा उम्र का हो तो जायज बल्कि अफजल है। हाँ, अगर दुम्बा या भेड़ का 6 माह का बच्चा इतना बड़ा हो कि दूर से देखने में साल भर का लगे तो इसकी कुर्बानी जायज है।